mechanical equipments. Write down first. Now, which equipment will come under mechanical equipment? And washing machine, scrubber, vacuum cleaner, or bolo, carpet shampooing machine. This will come under. This will come under mechanical equipment. See guys, in housekeeping, हम लोग दो प्रकार के equipment use करते हैं. One is mechanical manual equipment, जो हम लोग हाथ से use करते हैं, हाथ से clean करते हैं. Second one is mechanical equipment, जो हम लोग machine के द्वारा कोई चीज use clean करते हैं, तो हम लोग उसको mechanical equipment बोलते हैं. Like अगर मुझे hotel में carpet shampooing करनी है, तो which machine I will use? Carpet shampooing. Yes, carpet shampooing machine. And the next one is scrubbing machine, जो हम लोग किसके लिए use करते हैं? Scrubbing of furniture, tiles, surface, जो हम लोग scrub करने के लिए. मान लो अगर कोई stain लग गया है, ठीक है? अगर tiles में कोई stain है, तो मैं कैसे clean करूँगी? हाथ से clean करूँगी? No, मैं किसे scrubbing machine आती है, जिससे मैं use करूँगी. और वो हर किसी को चलाना नहीं आता है. आज हम लोगों ने यहाँ पे देखा manual equipment and mechanical equipment. Manual equipment में आएगा brushes, brooms, soft broom, hard broom. ये भी किस पे depend होता है? Surface पे, कि हम कौन सा surface clean कर रहे हैं. अगर वो soft area है, तो हम लोग वहाँ पे soft broom use करेंगे. मुझे बताओ, hard broom हम कब use करते हैं? When we will use hard broom? फिर हम उसको कैसे clean करेंगे? वो अच्छा नहीं लगता ना, तो हम लोग किसे clean करेंगे? Polisher से. Glass polisher जो होता है, हम लोग उससे clean करेंगे, right? तो ये हम लोगों ने glass cloth सीखे. Then containers. Containers means क्या होगा housekeeping में? हम लोग किस किस के लिए containers use करेंगे? Wet mop जब हम करते हैं, तो हम bucket का use करते हैं, right? That will come under container. हम लोग container use करते हैं, है ना? Bucket will come under container. और क्या होगा? और क्या क्या containers हो सकते हैं housekeeping में? One is bucket and बोलो bucket. जब लग रहा है housekeeping executive को कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा stain है, carpet clean करना है, तब हम लोग carpet clean करेंगे. और वो किसे करेंगे? Carpet shampooing machine से. लेकिन one thing, carpet shampooing करने के पहले हम लोगों को spotting करनी पड़ती है. You know what is spotting? Spotting पता है किसी को? नहीं. See, ऐसा होता है कि काफी सारे जगह पे मेरा ये बड़ा carpet है, right? अगर यहाँ पे stain लग गया है, वहाँ पे stain लग गया है, तो मैं इतना सारा chemical फेंकने से अच्छा है कि मैं एक जगह पे spotting करूँ. मतलब उस जगह पे जाके वहाँ पे मेरा जो भी chemical use होने वाला है, मैं वो वहाँ पे डालूँ, है ना? वहाँ पे डालूँ और उतना area clean करूँ, right? That is called spotting, जो हम लोग करते हैं, ठीक है? Write down spotting, कि हम लोग जब भी कहीं पे stain लग जाता है, तो हम लोग उसको पहले clean करते हैं, फिर carpet shampooing करते हैं. Next is scarifying machine. What is scarifying machine? कब use होती है? Laundry में use होती है. Scarifying machine laundry में use की जाती है. यहाँ पे वो सारे equipments हैं जो हम laundry में और housekeeping department में use करते हैं, ठीक है? Next is high pressure washer. Now what is high pressure washer? See guys, जब हम laundry में cleaning करते हैं, cloth cleaning, ठीक है? मैं cloth cleaning की बता रही हूँ. यहाँ पे high pressure washer मतलब एक machine होती है बहुत बड़ी, जिसमें 50-50 kg cloths one time जाता है. लोग wiping करने के लिए cloth को ammonia powder use करते हैं, जो हम लोग डालते हैं, ठीक है? पीछे से जो भी water and ammonia powder डाल के उसको cleaning के लिए use करते हैं. जो भी हम लोगों को shampooing करनी है, spotting करते हैं, ठीक है? तो ये आज हम लोगों ने देखा manual equipment and mechanical equipment. अभी मैं तुम लोगों को बताऊंगी कि कौन से cleaning agents हम लोग use करते हैं. Tasky R1, which is bathroom cleaner. You know guys, जब भी हम कोई chemical लेते हैं, तो उसमें हम लोगों को dilution करना पड़ता है. सब लोगों को समझ में आ रहा है? हम लोग उसमें dilution करते हैं, तो dilution हमेशा ऐसा होना चाहिए कि अगर मुझे मान लो normal cleaning करनी है, see this is a floor, यहाँ पे कुछ भी
भी गंदा नहीं है, एवरीथिंग इज क्लीन. अगर मुझे ये सरफेस क्लीन करना है तो मेरा डाइल्यूशन होगा 20 ml इन 1 लीटर वाटर, राइट? 20 ml इन 1 लीटर वाटर फॉर नॉर्मल क्लीनिंग, फॉर नॉर्मल सरफेस क्लीनिंग. बट आई वांट टू क्लीन हार्ड सरफेस क्लीनिंग, लाइक हार्ड सरफेस में आ जाएगा हार्ड स्टेन्स, ठीक है? नॉर्मल स्टेन एंड हार्ड स्टेन. हार्ड स्टेन के लिए मेरा डाइल्यूशन होगा 50 ml इन 1 लीटर. राइट डाउन. बाथरूम क्लीनर यूज करेंगे हम लोग ऐसे, बाथरूम क्लीनर 20 ml इन 1 लीटर वाटर एंड 50 ml इन 1 लीटर वाटर फॉर हार्ड स्टेन क्लीन. टास्क की आर टू All purpose cleaner. R2 is all purpose cleaner. We can use for any cleaning. Like अगर मुझे सरफेस क्लीन करना है तो आई कैन यूज R2. मेरे पास कुछ भी नहीं है, अगर कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो मैं ऑल पर्पज क्लीनिंग एजेंट यूज करूंगी, विच इज R2. टास्क की R3 ग्लास क्लीनर. एंड टास्क की R4 वेरी गुड वुड पॉलिशिंग. टास्क की R5 वेरी गुड एयर फ्रेशनर. नाउ वी विल सी टास्क की R6 टॉयलेट वर्क. टास्क की R6 WC क्लीनर. सी गाइस, हम लोग काफी टाइम टॉयलेट क्लीनर बोलते हैं, बट इट इज नॉट लुक गुड टू से टॉयलेट क्लीनर, है ना? हमेशा ये बोलना अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए हमेशा याद रखो टॉयलेट क्लीनर को हमेशा WC क्लीनर बोलते हैं. कभी भी ये टेक्निकल टर्म है WC क्लीनर. क्या है? टास्क की R6 इज अ WC क्लीनर जो हम लोग क्लीन करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है? टास्क की R8 बोलो टाइल्स क्लीनर. टास्क की R8 इज टाइल्स क्लीनर. सर का कैबिन जो है वहां पे तुम दोनों वुड क्लीनिंग करोगे. कहां की? जो हमारा उस साइड का एरिया है, कहां हम लोग जहां बैठते हैं, ठीक है, टीचर्स का जो रूम है वहां पे तुम लोग वुड क्लीनिंग करोगे. तुम दोनों रेस्टोरेंट की वुड क्लीन करोगे, ओके? तुम दोनों ग्रूमिंग करोगे, ठीक है? तुम दोनों मॉपिंग करोगे, यहाँ की मॉपिंग करोगे, और तुम दोनों पार्क क्लीन करोगे. Thank you.